गुड मॉर्निंग स्टूडेंट ऑफ क्लास 5, हाउ आर यू? आई होप यू ऑल आर फिट एंड हेल्थी। सो स्टूडेंट, वेलकम बैक टू योर ईवीएस क्लास। टुडे डेट इज 16 अप्रैल 2021 एंड आई एम टीचिंग यू चैप्टर नंबर 1 एंड नेम ऑफ द चैप्टर इज ऑर्गन सिस्टम So let do lead recapitulation. What are the topics we have already covered in this chapter? That is, what are external organs of the body? What are internal organs of the body? What are the 5 sense organs and their function? And after that, I explain you digestive system and what is the how the process of digestion take place with the help of the different organs of the digestive system. This I have already explained you. After that, I explained you mouth, different sets of teeth in the mouth and different types of teeth in the mouth. Okay, so what are the, after that, another system which I have already explained you, that is the respiratory system. And in the previous video, student, I explained you about the circulatory system. So I continue my topic on circulatory system of human body. Okay, circulatory system of human body. Now, student, when we are talking about the circulatory system of human body, then the main organ of this circulatory system are heart, arteries, veins and capillaries. So student, we have already discussed something in this topic, that is circulatory system of human body. So these are the 4 main organ, and we know that the function of the heart is to pump blood to all parts of the body. And especially student, when we are talking about the internal organs of the body, these organ work throughout the life. Okay, these organ work throughout the life. Once the birth of the child, after that internal organs start doing their function. And if these internal organs, any internal organs stop performing his function, then what's happen? The person die. So that is the reason these internal organs are very important for us. Now, in this circulatory system, in simple way, if I explain you how the circulatory system function, the way in which your book is given, that is given in a very simple language, that you know that in the lungs, blood vessels are present, and when you breathe in, okay, when you breathe in, then what's happen? Oxygen rich blood enter into the heart, and from the heart, the name of the name of the blood vessel, that is known as arteries. So
So through the arteries, the blood is pumped from the heart, and this oxygen rich blood pump from the heart to all parts of the body. Is it clear? The heart, the two main blood vessels which are attached to the heart, that is your artery and veins. Or in the other sense, you can say pure blood भी बोल सकते हो, ठीक है? So that blood which is rich in oxygen, that blood is pumped to all parts of the body, from heart to all part of the body through the arteries. And what is the reason of this? Reason is that, student, all the nutrients which are absorbed in a small intestine, क्योंकि स्मॉल इंटेस्टाइन में जो ब्लड वेसल्स है, जिसे हमने विलाई बोला था, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, दैट इज अ नेटवर्क ऑफ ए ब्लड वेसल. सो फ्रॉम देयर द न्यूट्रिएंट्स इंटर इनटू द ब्लड. सो सी स्टूडेंट, व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द इंटरनल ऑर्गन्स, ऑल इंटरनल ऑर्गन्स आर, फॉर एग्जाम्पल, जो डिफरेंट सिस्टम्स में आपको टीच कर रहा हूँ, ऑल दीज सिस्टम्स आर कनेक्टेड टू ईच अदर लाइक ए चेन, ठीक है? लाइक ए चेन, ऑल दीज इंटरनल ऑर्गन्स आर कनेक्टेड टू ईच अदर. सो बिकॉज ऑक्सीजन, फ्रॉम वेयर द ऑक्सीजन कम्स इन टू द ब्लड, दैट इज फ्रॉम द रेस्पिरेटरी सिस्टम, दैट यू गेट फ्रॉम द रेस्पिरेटरी सिस्टम. नाउ अनदर क्वेश्चन अराइजेस, बेटा जैसे जैसे स्टेप वाइज बता रहा हूँ, अगर ध्यान से सुन लिए तुम्हारा बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा. नाउ द क्वेश्चन अराइजेस, व्हाट इज द, क्योंकि जितने भी इंटरनल ऑर्गन्स हैं, ये चेन की तरह एक दूसरे जुड़े हुए हैं, ठीक है? इनके इंडिविजुअल फंक्शन नहीं है एक्सटर्नल ऑर्गन्स की तरह. सो फ्रॉम वेयर यू गेट द ऑक्सीजन, वी गेट द ऑक्सीजन फ्रॉम द लंग्स. एंड व्हाट इज द रोल ऑफ दिस ऑक्सीजन, द रोल ऑफ दिस ऑक्सीजन इज दैट दिस ऑक्सीजन ब्रेक्स द फूड एंड रिलीज एनर्जी. जो ब्लड स्ट्रीम में जो न्यूट्रेंट आपके ऑब्जर्व हो गए, अब उनको ब्रेक डाउन करने का और उनसे एनर्जी रिलीज करने का काम कौन करती है? आपकी ऑक्सीजन. कौन सी गैस करती है? आपकी ऑक्सीजन. दैट इज द रीजन ऑक्सीजन इज आवर लिविंग गैस. इसीलिए बेटा हमने ऑक्सीजन को किस, कौन सी गैस बोला है? लिविंग गैस बोला है, ठीक है? दैट इज द रीजन ऑक्सीजन इज आवर लिविंग गैस. अब नाउ द क्वेश्चन अराइजेस, सो दिस इज द वन स्टेप दैट, बिकॉज टू मेन वेंस विच आर, टू मेन्स ब्लड वेसल्स विच आर अटैच टू द हार्ट, दैट इज द आर्टरी एंड वेंस. तो आर्टरी का फंक्शन तो आई होप हमने सबने समझ लिया. आर्टरी का फंक्शन क्या है? इट कैरी ऑक्सीजन रिच ब्लड एंड फ्रॉम द पंप एंड फ्रॉम द हार्ट इट इज पंप टू ऑल पार्ट्स ऑफ द बॉडी, सो दैट इन एवरी पार्ट ऑफ द बॉडी गेट द एनर्जी टू डू डिफरेंट वर्क, ठीक है? क्योंकि हमारी पूरी बॉडी पार्ट को एनर्जी चाहिए, ठीक है? इन द सेम मैनर, व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द वेंस, सो व्हाट इज द फंक्शन ऑफ दीज वेंस? सो द ब्लड वेसल दैट कैरी ब्लड रिच इन कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है? जब आर्टरीज ऑक्सीजन रिच ब्लड लेके जाती हैं और एनर्जी रिलीज होती है, टू बिकॉज ऑल पार्ट्स नीड एनर्जी टू परफॉर्म देयर वर्क, सो उस समय जो एज ए वेस्ट मटीरियल जो कलेक्ट होता है वो क्या होती है? कार्बन डाइऑक्साइड. इज इट क्लियर? तो अब व्हाट इज द रोल ऑफ द ब्लड वेसल दैट इज वेन? तो व्हाट इज द रोल? द ब्लड वेसल दैट कैरी ब्लड रिच इन कार्बन डाइऑक्साइड. अब ये कहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड कलेक्ट करती है? फ्रॉम ऑल पार्ट्स ऑफ द बॉडी, ठीक है? ये बॉडी के सारे पार्ट से जो एज ए वेस्ट जो निकला, ऑक्सीजन यूज हो गई और वेस्ट मटेरियल क्या निकला? कार्बन डाइऑक्साइड.
तो अब ये ब्लड वेसल क्या करती है, इट कलेक्ट कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड फ्रॉम ऑल पार्ट ऑफ द बॉडी एंड देन इट टेक दिस टू द हार्ट, और हार्ट क्या कर देता है, इसको फर्दर पंप कर देगा किस में, लंग्स में, और लंग्स में जब तुम लोग ब्रीथ इन करोगे तो हम लोग ब्रीथ आउट करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड आउट हो जाती है और अगेन ऑक्सीजन रिच ब्लड हार्ट से फिर पंप होके ऑल पार्ट्स ऑफ द बॉडी में जाता रहता है। सो ये एक बहुत सिंपल लैंग्वेज में जिस इन द वे विच इज गिवन इन द बुक वो मैंने बता दिया तुम लोगों को, वेंस कैरी ब्लड दैट इज रिच इन कार्बन डाइऑक्साइड एंड नीड्स टू बी प्यूरिफाइड। ठीक है, अब उसको प्यूरिफाइड कहाँ पे करेंगे, ठीक है, तो अनप्यूरिफाइड ब्लड इज पंप्ड बैक टू द लंग्स, देयर इट गिव अप। अब जो अनप्यूरिफाइड ब्लड है वो लंग्स में फिर बैक चला जाता है, और अब फिर वहाँ से वो प्यूरिफाइड कैसे होता है, क्योंकि जब हम ब्रीथ आउट करते हैं तो ऑक्सीजन गोज आउट, ठीक है, ऑक्सीजन बाहर चली जाती है, और फिर जब हम ब्रीथ इन करते हैं तो फ्रेश एयर, जब फ्रेश ऑक्सीजन हम ब्रीथ इन करते हैं तो फिर ये ऑक्सीजन किस में, ब्लड में मिक्सअप होके आ जाती है, ठीक है। तो दिस इन अनप्यूरिफाइड ब्लड इज पंप बैक टू द लंग्स, देयर इट गिव्स अप कार्बन डाइऑक्साइड एंड टेक इन फ्रेश ऑक्सीजन, जो मैंने अभी आपको बताया। अगेन इट रिटर्न टू द हार्ट रेडी टू बी पंप टू ऑल अराउंड द बॉडी, और फिर वो हार्ट में आ जाता है, क्यों, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड बाहर हो गई, अब ऑक्सीजन रिच ब्लड अगेन इट कम इनटू द हार्ट एंड इट इज पंप्ड बाय द हार्ट टू ऑल पार्ट्स ऑफ द बॉडी, इन दिस वे ब्लड कीप ऑन फ्लोइंग इन आवर बॉडी। ठीक है, इस तरह ब्लड क्या फ्लो करता रहता है हमारी बॉडी में, इन दिस वे द ब्लड कीप फ्लोइंग इन आवर बॉडी। So this is a complete process of a blood circulation in human body. ठीक है, ये complete process है कि human body में blood कैसे circulate करता है। ठीक है, इसकी थोड़ा सा और आपको बता देता हूँ। So in this is the complete process of circulatory system in human body according to your book. अब थोड़ा extra बता देते हैं, क्योंकि जब हमने आप लोगों से बात की थी, किस चीज़ की बात की थी, व्हाट आर द ऑर्गन्स ऑफ द सर्कुलेटरी सिस्टम, तो हमने हार्ट बोला, आर्टरी बोला, वेंस बोला और कैपिलरीज भी बोला, ठीक है, बट द एक्सप्लेनेशन विच इज़ गिवन इन द बुक उसमें कहीं भी कैपिलरीज की बात ही नहीं आई। ठीक है, द हार्ट द आर्टरी द कैपिलरीज एंड द वेंस आर टुगेदर कॉल्ड द सर्कुलेटरी सिस्टम, तो हार्ट आर्टरी वेंस की तो बात आई, कैपिलरीज की कहीं भी बात नहीं आई। तो 5 के स्टैंडर्ड से ठीक है, 5 के स्टैंडर्ड से, क्लास 5 के स्टैंडर्ड से हमें बस इतना ही समझना है कि हार्ट पंप ब्लड टू ऑल पार्ट ऑफ द बॉडी एंड विद द हेल्प ऑफ टू ब्लड वेसल इट डू दिस फंक्शन, वन इज नोन एज आर्टरी एंड वन इज नोन एज वेन। आर्टरी कैरी ऑक्सीजन रिच ब्लड फ्रॉम द हार्ट एंड इट पंप इट टू ऑल पार्ट्स ऑफ द बॉडी, because energy is required by all parts of the body. And in the other sense, when we are talking about the blood vessels, तो blood vessels की जब हम बात करते हैं बेटा, तो veins क्या कहता है, veins carry unpurified blood, because now in that blood में क्या होती है, कौन सी गैस होती है, carbon dioxide गैस होती है, तो again it is pumped back from heart to the lungs, और फिर लंग्स में जब हम ब्रीथ आउट करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड आउट हो जाती है, और व्हेन वी ब्रीथ इन फ्रेश एयर में ऑक्सीजन फिर से आ जाती है ब्लड में, एंड देन अगेन ऑक्सीजन रिच ब्लड इज पंप बाय द हार्ट थ्रू द आर्टरीज इट गोज टू ऑल पार्ट्स ऑफ द बॉडी। ठीक है, अब यहाँ पे थोड़ा सा एक्स्ट्रा बता देता हूँ। अब देखो, when we are talking about the heart, okay, so heart has 4 chambers,
चैम्बर्स, ठीक है, हार्ट के फोर चैम्बर्स होते हैं, इज इट क्लियर, द हार्ट हैज फोर चैम्बर। और अपने हार्ट को अगर आप लोग फील करना चाहते हो तो अपने चेस्ट में लेफ्ट की तरफ आप हैंड रखो तो आपको हार्ट बीटिंग आप फील कर सकते हो अपने हार्ट की बीटिंग। एंड हाउ मेनी टाइम्स इट बीट इन, इट बीट इन वन मिनट, सो दैट इज 72 टाइम्स पर मिनट आवर हार्ट बीट। एंड मैंने बोला ना पूरी जो हार्ट क्या है पूरे ब्लड को पूरे बॉडी पार्ट्स में सर्कुलेट करता है, तो एक कंप्लीट साइकिल जो ब्लड की पूरी होती है बॉडी में ब्लड को सर्कुलेट करने वाली, तो हाउ मच टाइम इट टेक, इट टेक 0.8 सेकेंड्स, इट टेक 0.8 सेकेंड्स, ठीक है। इसको भी आप लोग वन वर्ड में आ सकता है या एमसीक्यू क्वेश्चन में, तो ये आप याद रखोगे, द हार्ट बीट 72 टाइम्स इन अ मिनट एंड ईच हार्ट साइकिल टेक्स अबाउट, ये जो पूरा प्रोसेस है हार्ट का, ब्लड प्योर ब्लड उसमें जाता है ऑल पार्ट्स ऑफ आवर बॉडी एंड फ्रॉम ऑल पार्ट ऑफ द बॉडी इम्प्योर ब्लड जो है अगेन हार्ट से लंग्स में चला जाता है, तो ये पूरी प्रोसेस को कंप्लीट होने में हाउ मच टाइम इज टेकन, दैट इज 0.8 सेकेंड, बहुत कम समय में, ठीक है, 0.8 सेकेंड में हार्ट की कंप्लीट वन साइकिल हो जाती है। अब नाउ अगेन अब देखो थोड़ा सा एक्स्ट्रा पढ़ा देता हूँ बुक से, ठीक है, बुक में क्योंकि डायरेक्ट ही हार्ट का तुम लोगों को फंक्शन ही बता दिया है डायरेक्ट, ठीक है। अब देखो मैंने क्या लिखा, हार्ट की बात करते हैं तो हार्ट हैज फोर चैम्बर्स, ठीक है, हार्ट के फोर चैम्बर होते हैं, फोर चैम्बर हैं हार्ट के, ठीक है। अब देखो ये राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल, ठीक है, एक ये हो गया राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल, नेक्स्ट हो गया लेफ्ट एट्रियम और हो जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल, ये चार हो गए, ठीक है, दो राइट की तरफ हो गए, दो लेफ्ट की तरफ, ठीक है, राइट और लेफ्ट दो हो गए, ठीक है। अब आपको ये समझना है प्योर जो आपका ऑक्सीजन रिच ब्लड जो होता है, ऑक्सीजन रिच ब्लड, ठीक है, वो आपके लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल वाला जो है इसमें होता है ऑक्सीजन रिच ब्लड, और जो राइट एट्रियम राइट वेंट्रिकल है इसमें आपका कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड होता है, ठीक है। आपकी बुक में डायरेक्ट एक्सप्लेनेशन दे दिया है, वो भी ठीक है, दैट इज आपके लेवल के हिसाब से वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन थोड़ा सा एक्स्ट्रा एक स्टेप ऊपर बता देते हैं, ठीक है, जिससे कि जब तुम नेक्स्ट क्लासेस में जाओगे तो तुम्हें पहले से पता होगा कि हार्ट में फोर चैम्बर होते हैं, ऐसा होता है, तो तुम जल्दी से चीज़ों को समझ लोगे, ठीक है। ऐसे तो तुम्हारे दिमाग में यही कॉन्सेप्ट है कि हार्ट से दो ब्लड वेसल्स जुड़ी हैं, आर्टरी कैरी प्योर ब्लड, प्योर ब्लड इसलिए बोलते हैं क्योंकि वो ऑक्सीजन रिच ब्लड होता है, और वेंस कैरी अनप्योरिफाइड ब्लड क्योंकि वो कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड होता है, ठीक है। तो हार्ट के फोर चैम्बर्स होते हैं, हार्ट हैज फोर चैम्बर्स, राइट एट्रियम राइट वेंट्रिकल, तो राइट एट्रियम राइट वेंट्रिकल ये कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड होता है इसमें, ठीक है, और ये जो लेफ्ट एट्रियम है और लेफ्ट वेंट्रिकल है इसमें ऑक्सीजन रिच ब्लड होता है, ठीक है। अब ये क्या होता है, देखो मैंने ऑलरेडी बताया कि लंग्स में क्या है, ब्लड वेसल्स हैं, ठीक है, ब्लड वेसल्स आर प्रेजेंट इन द लंग्स, सो व्हेन यू ब्रीथ इन, जब आप ब्रीथ इन करते हो बेटा
तो ऑक्सीजन रिच ब्लड, ठीक है, ऑक्सीजन रिच ब्लड आपके लेफ्ट एट्रियम में आता है, पहले ये लेफ्ट एट्रियम में आएगा ऑक्सीजन रिच ब्लड, फिर उसके बाद ऑक्सीजन रिच ब्लड लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में आएगा, ठीक है, और फिर जो आर्टरीज हैं, आर्टरीज क्या है, थिक है, थिक THIC, ज्यादा ब्रॉड है यहाँ, क्योंकि हार्ट से जब ब्लड सेंड होता है ना डिफरेंट, इसीलिए हार्ट बीट होती है, हार्ट बीट सुन सकते हो ना आप, अपने फील कर सकते हो ना, तो हार्ट से जब ब्लड पंप होता है टू ऑल पार्ट ऑफ द बॉडी तब प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है, इसके लिए इसकी वजह से ये लुप लुप बीट जैसे लगता है हमें, हमारा हार्ट बहुत तेज बीट कर रहा है, धड़कन बहुत तेज, अगर आप रनिंग करते हो आफ्टर रनिंग जस्ट यू पुट योर हैंड ऑन द लेफ्ट चेस्ट तो आपको बहुत तेज तेज हार्ट बीट सुनाई देगी, इज इट क्लियर, सो दैट इज द रीजन जो ऑक्सीजन रिच ब्लड है वो लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा और उसके बाद यहाँ क्या है प्रेशर बहुत ज़्यादा है तो बहुत प्रेशर से तेजी से बहुत प्रेशर प्रेशर तेज प्रेशर होगा तभी तो बॉडी के सारे पार्ट्स में रिच करेगा, आप समझ रहे हो मेरी बात, जब प्रेशर बहुत तेजी से होगा, जैसे एक छोटा सा एग्जांपल ले लो, आप वाटर पाइप ले लो, अगर वाटर पाइप में दूर तक तुम्हें बहुत गार्डन आपका बहुत बड़ा है तो उसके लिए आपको पानी का प्रेशर बहुत तेज होगा तभी तो वो दूर दूर तक पहुंचेगा, है ना, सो इन द सेम मैनर जब ऑक्सीजन रिच ब्लड इसमें होता है आपके लेफ्ट में, ये बस इतना शॉर्टकट में याद कर लो, लेफ्ट वाले में ऑक्सीजन रिच ब्लड होता है और राइट एट्रियम लाइट लेफ्ट एट्रियम वेंट्रिकल में कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड होता है, सो अब क्या होगा विद अ हाई प्रेशर हियर द आर्टरीज जो है थिक है, ठीक है, बड़ी हैं ब्रॉड हैं, क्यों, क्योंकि हाई प्रेशर से ब्लड पंप हो रहा है हार्ट से, ठीक है, और आफ्टर दैट ये जब पूरे बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में जाते जाते आपकी आर्टरीज नैरो हो जाती हैं, बहुत पतली नैरो हो जाती हैं, तो यही जब नैरो रूप ले लेती हैं तो इसी को हम लोग कैपिलरीज बोलते हैं, ठीक है, इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, कैपिलरीज, इसी को हम लोग कैपिलरीज बोलेंगे। अब देखो कैपिलरीज का यूज था तुम्हारी बुक में कि हार्ट के फोर ऑर्गन होते हैं, हार्ट होता है सर्कुलेटरी सिस्टम के, देयर आर मेन फोर ऑर्गन, दैट इज द हार्ट, आर्टरीज, वेन और कैपिलरी, लेकिन कैपिलरी का एक्सप्लेनेशन नहीं दिया था, तो कैपिलरी क्या है, आपकी आर्टरी जो होती है वो थिक है, ब्रॉड है, क्योंकि बहुत हाई प्रेशर से जब ब्लड पूरे पार्ट्स को सर्कुलेट कर रहा है तो उसका प्रेशर ज़्यादा होता है, तो जब वो बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में जाते जाते ये क्या हो जाती है, तुम्हारी आर्टरीज बहुत नैरो हो जाती हैं, तो जब ये बिल्कुल नैरो हो जाती हैं तब इनको बोला गया है बेटा कैपिलरीज, अब बात समझ में आ गई, इन्हीं को क्या बोला गया है, कैपिलरीज बोला गया है, ठीक है, अब देखो व्हेन ऑक्सीजन रिच ब्लड इंटर टू डिफरेंट पार्ट ऑफ द बॉडी, तो अब जितना भी ब्लड में वेस्ट आया अब उस वेस्ट को वापस लेके कौन आएगी, आपकी दूसरी ब्लड वेसल, दैट इज द वेन लेके आएगी, अनप्यूरिफाइड भाई, बिकॉज इन दैट ब्लड कार्बन डाइऑक्साइड इज प्रेजेंट, ठीक है, तो जब बॉडी के सारे पार्ट से फ्रॉम ऑल पार्ट्स ऑफ द बॉडी ब्लड रिटर्न टू द हार्ट तब प्रेशर उतना ज़्यादा नहीं होता है, ठीक है, जब पूरे पार्ट्स बॉडी में पहुंचाना है ब्लड को तब प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है, थिक होती हैं आर्टरीज, ये वेन तुम्हारी थिन होती हैं, ये आर्टरीज की तरह ज़्यादा थिक नहीं होंगी, ठीक है, तो अब ये आगे जाके आर्टरीज बहुत नैरो हो जाती हैं तो ये कैपिलरीज हो, उसी को बोला गया है, ठीक है, अब वेन्स क्या है, ये सारे पार्ट्स से अनप्यूरिफाइड ब्लड, मतलब द ब्लड विच इज रिच इन कार्बन डाइऑक्साइड, अब इसको ये लेके कहाँ आ रहा है, हार्ट के पास ले आ रहा है, ठीक है, तो ये इसको यहाँ लेके आता है आपके राइट वेंट्रिकल और राइट एट्रियम में,
तो ये जो हम यहाँ जो ब्लड आता है ये टोटली अनप्यूरिफाइड ब्लड होता है, यहाँ वेन से रिटर्न, तो वेन की जो कैपिलरीज हैं जो बहुत दूर से वापस ब्लड आ रहा है, तो पहले ये क्या है जो नैरो जो थिन कैपिलरीज है वेन वाली, उनसे रिटर्न होते होते फिर ये हार्ट में आएगा। तो हार्ट में कहाँ आएगा, राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल में, ठीक है। अब ये कैसा ब्लड है, अनप्यूरिफाइड ब्लड है। सो नाउ हाउ दिस ब्लड बिकम प्योरिफाइड, तो ये फ्रॉम हियर द ब्लड गोज इन टू द, ब्लड किस में चला जाता है, लंग्स में, ब्लड गोज इन टू द लंग्स। अब ये लंग्स में जब ये ब्लड जाएगा जो टोटली अनप्यूरिफाइड है, बिकॉज इट इज रिच इन कार्बन डाइऑक्साइड, और कार्बन डाइऑक्साइड फ्रॉम वेयर वी गेट इट एज ए वेस्ट। जब ऑक्सीजन ब्लड में गई थी सारे पार्ट्स में, तो रिटर्निंग में जो एज ए वेस्ट निकला वो निकली कार्बन डाइऑक्साइड। अब ये जो वेस्ट वाली है तो जब ये लंग्स में जाएगी और आप ब्रीथ आउट करोगे तो इमिडिएटली कार्बन डाइऑक्साइड गोज आउट ऑफ द बॉडी, एंड व्हेन यू टेक अ फ्रेश एयर दैट इज ऑक्सीजन, सो अगेन दिस अनप्यूरिफाइड ब्लड बिकम रिच इन ऑक्सीजन, और फिर ये कहाँ होगा कि लेफ्ट एट्रियम में, तो लेफ्ट एट्रियम से वेंट्रिकल में जाएगा और आर्टरीज के थ्रू फिर अगेन जो बॉडी के पूरे बहुत प्रेशर से ऑल पार्ट्स ऑफ द बॉडी में सर्कुलेट हो जाएगा। तो यही है बेटा पूरा कंप्लीट सर्कुलेटरी सिस्टम ऑफ द ह्यूमन बॉडी। अभी हायर क्लास में जाओगे दो तीन नाम और ऐड होंगे, हार्ट में वॉल्व्स भी होते हैं, जैसे ये कहाँ गया, लेफ्ट से वॉल्व उत्पन्न होता है तो प्रेशर से ब्लड इसमें आएगा लेफ्ट वेंट्रिकल्स में, लेकिन अभी इतना डिटेल में है नहीं क्योंकि अभी हार्ट, ये देखो ये इसका एक बेस है। कल को तुम क्लास 12th में पढ़ोगे हार्ट, तो भी हार्ट के ऑर्गन यही सेम रहेंगे, चेंज नहीं हो जाएंगे, तो भी तुम ये उनमें यही पढ़ोगे आर्टरीज वेन कैपिलरीज, बट द थिंग्स यू विल स्टडी इन वेरी डिटेल, स्टडी का स्टैंडर्ड बहुत हाई हो जाएगा, बहुत उन्हीं चीज़ों को बहुत ज़्यादा डिटेल। अभी बहुत से और न्यू वर्ड भी हैं हार्ट में जो यूज़ होते हैं, ठीक है, लेकिन आपके बुक के अकॉर्डिंग टू स्टैंडर्ड आप इतना भी आप समझ जाते हो तो आपको बहुत सा फंक्शंस ब्लड का समझ में आ गया। इसमें कैपिलरी वर्ड नहीं यूज़ किया था आपकी बुक में, इसलिए मैंने हार्ट के 4 चैम्बर होते हैं एंड व्हाट इज़ द यूज़ ऑफ द कैपिलरी, इसलिए आपको ये चीज़ मैंने अलग से बता दी, सो डैट आप ये नहीं सोचना कि एक ऑर्गन कैपिलरीज था लेकिन उसकी तो कहीं हमने डिस्कशन ही नहीं किया, लेकिन हमने डिस्कस कर लिया कैपिलरीज के बारे में भी। ओके, आई होप यू ऑल आर एबल टू अंडरस्टैंड दिस टॉपिक वेरी वेल। नाउ स्टूडेंट, इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल डिस्कस अनदर सिस्टम ऑफ द बॉडी, दैट इज अनदर एंड ओनली 4 सिस्टम, 5 सिस्टम वी हैव टू स्टडी इन दिस चैप्टर। तो 3 सिस्टम्स, डाइजेस्टिव सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम, सर्कुलेटरी सिस्टम, दीज वी हैव स्टडी, एंड नाउ इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल स्टार्ट विद द एक्सेलेटरी सिस्टम ऑफ द ह्यूमन बॉडी। देख लो ये जितने भी सिस्टम हैं इन सब, ये सब एक दूसरे से चेन की तरह है। हार्ट का काम लंग्स के बिना नहीं हो सकता क्योंकि ऑक्सीजन तो वही देगा, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर वही करेगा। इसी तरह डाइजेस्टिव सिस्टम के बिना हार्ट और रेस्पिरेटरी सिस्टम का कोई रोल नहीं है। भाई डाइजेस्टिव सिस्टम से ही तो फूड के न्यूट्रिएंट ऑब्जर्व होते हैं ब्लड में, तो वो न्यूट्रिएंट्स कौन देता है, वो डाइजेस्टिव सिस्टम देता है। इज इट क्लियर? सो द फंक्शनिंग ऑफ ऑल दिस सिस्टम्स आर कनेक्टेड टू ईच अदर लाइक अ चेन, सब एक दूसरे से चेन की तरह जुड़े हुए हैं। डैट इज द रीजन आपके इंटरनल्स ऑर्गन अगर फंक्शन करना बंद कर देते हैं तो इट मीन्स द पर्सन डाई, ठीक है, इसका मतलब होता है कि पर्सन मर गया। सो अब देखो एक छोटी सी रिकैप्चुलेशन करा देते हैं। डायग्राम हार्ट का मैंने प्रीवियस वीडियो में बनाया था, डैट इज़ द रीज़न इस वीडियो में, क्योंकि प्रीवियस वीडियो में सम ऑफ द एक्सप्लेनेशन इज लेफ्ट, तो आई हैव गिवन दैट एक्सप्लेनेशन इन दिस वीडियो। प्रीवियस वीडियो में हमने डायग्राम ऑलरेडी वी हैव डिस्कस द डायग्राम इन द
previous video. Okay, so student, draw a diagram and then revise this topic. Thank you.